ઝડપાયેલી ઈસમોના નામ બીટુ સુબોધ પાંડી ઉમર એકવીસ અને પ્રશાંત જયરામ પ્રજાપતિ ઉમર ઓગણીસ હોવાનું જાણવા મળ્યું છે હાલ પોલીસે આગળની કાર્યવાહી હાથ ધરી છે રિપોર્ટ કલમી સમાચાર સુરત कल एक जून को जोन फोर की एल की टीम को बात में मिली कि दो आदमी प्रशांत जयराम प्रजापति और बिट्टू कुमार सुबोध पांडे ये दोनों एक स्प्लेंडर लेके अठवा पुलिस स्टेशन की हद में गांधी स्मृति भवन के सामने कदम भवन के पास से निकलने वाले हैं और ये कादरसा की नाल के पास में किसी को एमडी ड्रग की सप्लाई करने वाले हैं तो इस पे पुलिस स्टेशन की टीम के साथ में वहाँ पे सभी स्टाफ को लगाया गया और इन दोनों को वहाँ पर डिटेन किया गया बाद में सरकारी पंचों के सामने और एफएसएल की टीम बुलाई गई आ, इनकी जड़ती तपास में इनसे 100 ग्राम एमडी जो है वो बरामद हुआ जिसकी पुष्टि एफएसएल ने वहीं पे ही टेस्ट करके की कि ये एम है इसकी कुल कीमत दस लाख छः हजार रुपये है तो दोनों ये बिट्टू कुमार सुबोध पांडे ये बड़ोदगांव पांडेसरा में रहता है और मूल रूप से औरंगाबाद बिहार का है और दूसरा आरोपी प्रशांत जयराम प्रजापति ये गणेश नगर पांडेसरा में रहता है और मूल रूप से ये वांदा यूपी का है ये दोनों के पास से 100 ग्राम एम डी बरामद हुआ तो दोनों को पुलिस कस्टडी में लिया गया है और पूछताछ के दौरान इन्होंने बताया कि ये जो ड्रग्स है वो जितेश उर्फे पंडित ये गणेश नगर बड़ोदाम में रहता है और मूल रूप से ये सैडोल मध्य प्रदेश का रहने वाला है उसके पास से ये ड्रग्स लिया था और ये कादरसा के नाल के पास में उस जितेश ने इनको बताया था कि एक आदमी आएगा वो तुमसे ड्रग रिसीव कर लेगा जब तुम वहाँ पहुँचो तो मुझे जान कर देना तो ये लोग वहाँ जा रहे थे रास्ते में पुलिस ने इनको पकड़ के और ये दोनों को अभी अरेस्ट किया गया है और आगे की कार्यवाही चालू, चालू है इनकी गुनाहित हिस्ट्री नहीं है दोनों की और अभी बाकी की पूछताछ चालू है कि ये पहले कहीं ड्रग्स इन्होंने सप्लाई किए कितने टाइम से ये काम कर रहे हैं इसकी पूछताछ इनसे चालू है हाँ ये दोनों कोई काम नहीं करते हैं छोटे मजदूरी करने वाले हैं अभी तक पूछताछ चल रही है उनकी सामने जो भी चीजें आएंगी फर्दर इन्वेस्टिगेशन में वो आपको शेयर करें तो पहली क्या है? इन्होंने हाँ इनका पहला गुना है